इन झरनों की कलकल के साथ हम पहुंच चुके हैं गोधस जलप्रपात, जो एक प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर नज़ारा हमें यहाँ दिखाई दे रहा है। और इस खूबसूरती का कहने ही क्या है, ये प्राकृतिक सौंदर्य की छटा बिखेर रही है। इस तरीके से ये गोधस हम आज पहली बार देखने के लिए आए हैं और इतना सुंदर मनोरम दृश्य देखने को मिला है। बहुत शानदार नज़ारा। हमारे साथीगण भी हमारे साथ आए हुए हैं और इस प्राकृतिक सौंदर्य का दर्शन पाकर निश्चित ही उनके हृदय में आनंद का संचार हो रहा होगा।